सेंटर में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। देखो मैं लेके आऊँ ड्यूक RC 125 KTM। कैसे सर्विस होती है देखो गाइस, ये आ गई मेरे पास, देख सकते हैं। मैंने टंकी खोल ली एक्चुअली गाइस, ये आप लोगों को दिखाने के लिए टंकी कैसे खोलेगी। हाँ, फिटिंग की मैं दिखाता हूँ अभी। और हम डालते हैं मोटूल इंजन ऑयल 7100 2050 गाइस, वो उधर है, ये देख सकते हैं मेरा मोटूल का सारा। हाँ बोला भैया। चलो भाई, ये देख सकते थे भैया, मेरे पास मोटर ख़त्म हो गया था कहीं, मैंने भी किसी से मंगाया अभी अर्जेंट, तो भैया वो गाड़ी सही नहीं है। करता होगा जब तो कलेजा को सो टुकड़ा करता होगा। भाई स्टेडियम पे कौन पाया थे होगा तो स्टेडियम कौन स्टेडियम में? हाँ गोल दिया को मैं कह रहा हूँ भाई, ऐसे नहीं दूंगा, लॉक खोल तू माँ की आँख। भाई ऐसे कैसे दे दो फोन? लॉक खोल के रही है, लो भैया खोल के। मैं ठीक, अरे 1 महीने पहले और मिला था मेरे फोन, वो पता नहीं कौन बंदा आ गया। अब जैसे यारी दोस्ती में आ जाते हैं ना, फ़ोन कर ले भैया मेरा फ़ोन है, मैं ठीक है आजा। मैं लॉक खुला ही नहीं, देख चपेटे लाल में भोसड़ी को बुला उसको, जिसका फ़ोन है। भैया मैं, मेरा दोस्त है, मैंने तू बुला उसको, नहीं तेरी गांड कुटाई करूँगा। उसको बुलाया कि भैया, उसने भी मारा। वो भाई तू कैसे लेने आ गया फ़ोन? ये चीज़ मैं उसको बोला, मैंने कि भाई मैंने सुपर दिया मैं अंकल ने फोन दिया तो अपन ने फोल्डर वो छोरा खड़ा था हमारा किराएदार, बोला भैया बादाम शेक है। मैंने कहा ठीक है बादाम शेक नहीं, ए वो भैया ही तो, वो भी भैया ही है, संगी काम करते हैं वो। या जीत भैया थे, बड़े भैया थे, संग बागो फ्रेंड सर्कल है, वो भी दोनों मिलकर काम करते हैं, वो भी ठेका ही लेते हैं। अरे चीज़ नहीं, अपने क्या मतलब है। और हर चीज़ क्या है, फ़ोन में पड़ी रहती है हर किसी की। अब मेरी चीज़ है तो हर चीज़ फ़ोन में पड़ी रहती है। फिर ये वीडियो पोस्ट